अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अब्बास है। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि सर्दियों के मौसम में जो फ्लू या ना जाने वाली खांसी यानी हमेशा रहने वाली खांसी जो बच्चों में हो जाती है या बड़ों में हो जाती है, आज हम उसको डिस्कस करेंगे कि उसकी वजूहात क्या है। बार बार इलाज लेने के बावजूद भी, दवाई लेने के बावजूद भी वो जा क्यों नहीं रही। ठीक है, इसके ऊपर आज हम डिस्कस करेंगे। मैं कुछ आपको ऐसे घरेलू टोटके भी बताऊंगा जो आपको इस्तेमाल करके अपने बच्चों की खांसी से जान छुड़ा सकते हैं या अपनी जान छुड़ा सकते हैं। पहले हम देख लेते हैं खांसी और नजला जुकाम की वजूहात क्या हैं। इनकी दो किस्में हो सकती हैं, एक वायरल और एक बैक्टीरियल। वायरल खांसी जो है वो सर्दियों में सबसे ज्यादा कॉमन होती है और वायरल खांसी के लिए हमें कुछ ज्यादा ट्रीटमेंट की जरूरत भी नहीं होती, खासतौर पर एंटीबायोटिक्स की। वायरल बीमारी के बारे में बल्कि ये मशहूर है कि अगर आप दवाई नहीं लेते तो वो एक हफ्ते में खत्म हो जाएगी, अगर दवाई लेते हैं तो फिर 7 दिनों में खत्म होगी। यानी कि उस दवाई जो एंटीबायोटिक है खासतौर पे उसके लेने का कोई फायदा नहीं है। ठीक है, इसमें आप सपोर्टिव ट्रीटमेंट देते हैं जो जैसा कि पेनाडॉल हो सकती है। ठीक है, इसी तरह एंटी एलर्जिक कोई हो सकते हैं, नेबुलाइज कर सकते हैं बच्चे को, ह्यूमिडिफायर यूज कर सकते हैं। ठीक है, बेसिकली खांसी क्यों होती है अब इस सिचुएशन में? खांसी इसलिए होती है खासतौर पे जो छोटे बच्चे हैं, जो 1 साल तक के बच्चे हैं, उनकी नेजल ब्लॉकेज हो जाती है क्योंकि एक्सक्रीशंस आ रही होती हैं नाक के अंदर। वो जो नजले का मवाद होता है वो फंसा हुआ होता है, तो बच्चे को सांस लेने में प्रॉब्लम आ रही होती है। जब बच्चे को सांस लेने में नाक से प्रॉब्लम आएगी तो वो मुंह से सांस लेगा। अब जब मुंह से सांस लेगा तो उसका गला खुश्क हो जाता है, जिसकी वजह से बच्चे को फिर बार बार ड्राई कफ आती है, जिसको हम कहते हैं खुश्क खांसी आती है। या फिर वीज करने वाली, यानी कि खांसी जैसे एक होता है ना, सीना बोलता है बच्चे का। माँ बाप अक्सर यही कहते हैं कि बच्चे का सीना बोलता है जब खांसी करता है, तो वो इसी वजह से होती है। अब इसके लिए करना क्या है आपने? अगर तो 1 साल से छोटा बच्चा है उसके लिए आपने क्या करना है? उसके लिए एक तो मिलता है, पंप मिलता है, इतना सा पंप होता है, वो मैं पिक अपलोड कर दूंगा। ठीक है, वो आपने ले लेना है। ठीक है, उसको क्या करना है कि बाहर ही रख के, नाक में भी नहीं डालना, बाहर रख के उसको थोड़ा सा स्क्वीज कर लेना है। स्क्वीज करने के बाद नाक के अंदर उसको डालना है, बच्चे के नाक के अंदर। ठीक है, फिर आहिस्ता से छोड़ना है ताकि वो जो नेजल सिक्रीशन अंदर ब्लॉक हुई है, ब्लॉक कर रही है सांस के जाने को, तो वो उसके अंदर बाहर आ जाए। इसी तरह उसको साफ करके फिर दूसरे नाक में रखना है। ठीक है, इसी तरह बच्चे की नेजल सिक्रीशन को आपने साफ करना है। दूसरा फिर होता है कि एक तो होती है, अगर रनिंग नोज है उसका, उसके लिए तो ये वाला बल्ब काम करेगा। लेकिन अगर रनिंग नोज नहीं है, उसका सिक्रीशन जमी हुई है अंदर, तो उसको कैसे खत्म करना है आपने? उसको इस तरह खत्म कर सकते हैं कि ह्यूमिडिफायर या नेबुलाइज, इस तरह आप खत्म कर सकते हैं। नेबुलाइज करेंगे तो क्या होगा, सिक्रीशन जो है नर्म हो जाएगी, फिर वो आप उसको उस पंप के जरिए निकाल सकते हैं। या ह्यूमिडिफायर भी बाज़ औक़ात यूज किए जाते हैं, आप परचेज कर सकते हैं, थोड़े से कॉस्टली होते हैं, लेकिन वो भी सबकी सेहत के लिए, पूरे घर की सेहत के लिए बेहतरीन होता है। तीसरे नंबर पे आप क्या कर सकते हैं, एक नॉर्मल सिलाइन जो होती है, या सिलाइन हम उसको सिंपल लैंग्वेज में कहें, तो उसके एक एक कतरा नाक के अंदर अगर डाल देंगे तो उससे भी वो जो अंदर जमा हुआ मटेरियल है वो सॉफ्ट हो जाता है, फिर उस बल्ब से आप उसको सक आउट कर सकते हैं। ये तो हो गया छोटे बच्चों को जो हम प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। अब अगर छोटे यानी 1 साल से ज्यादा बच्चे हैं या 5 साल से ज्यादा उम्र के बच्चे हैं, तो उनके लिए क्या करना है आपने? उसके लिए भी तकरीबन यही सेम प्रोसेस चलता है। ठीक है, ह्यूमिडिफाई करना होता है हमने, हम भाप देते हैं बच्चे को। ठीक है, उसके बाद बच्चा खुद ही या तो स्नीज आउट कर देता है या खुद ही साफ कर लेता है। उसके बाद गला उसका कैसे ठीक करना है हमने? गला इस तरह ठीक करना है हमने उसका कि हमने उसको नीम गरम कहवा देना है, चाय दे देनी है। ठीक है, घर में जो आप बनाते हैं, हम बाहर वाली ना हो, कोशिश करें घर में जो चाय बनाते हैं या कहवा बनाते हैं वो उसको पिला देना है। अगर 5 साल से बड़ा बच्चा है तो उसको गार्गल करना सिखाना है नीम गर्म पानी के, या सिलाइन उसमें थोड़ा सा नीम गर्म पानी के अंदर नमक डाल के उससे गार्गल करे। ठीक है, जिसे गरारे कहते हैं हम, वो करें तो उससे भी वो ठीक हो सकता है। इसी तरह नेबुलाइज करें उसको। ठीक है, बड़ों में किस तरह ये चीजें हो सकती हैं? बड़े भी इसी तरह कर सकते हैं, सूप का इस्तेमाल करें। ठीक है, दाल का शोरबा जो होता है वो यूज कर सकते हैं। ठीक है, ये सारी होम रेमेडीज हैं जो आप यूज कर सकते हैं। अदरक का पानी यूज कर सकते हैं, इसके लिए बहुत पोटेंट है। इसी तरह हल्दी आप दूध के अंदर, नीम गर्म दूध के अंदर डाल के पी सकते हैं, उससे भी बहुत ज्यादा अफाका होता है। ठीक है, ये सारी होगी हमारी होम रेमेडीज मैनेजमेंट। अब मैं डिफरेंस बताता हूं आपको वायरल और बैक्टीरियल का। ठीक है, ये फ्लू या नजला जुकाम या गला खराब, खांसी वगैरह कैसे कैसे हम इसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये वायरस की वजह से या बैक्टीरिया की वजह से है।
ठीक है। जो वायरल होता है डिजीज वो खास तौर पे जो एक्सट्रीम वेदर जब चेंज हो रही होती है ना तब होता है। जैसे फॉर एग्जांपल गर्मियों से सर्दियों में कन्वर्ट होना शुरू हुआ मौसम, या सर्दियों से गर्मियों में कन्वर्ट होना शुरू होगा। यानी अगर देखें हम अक्टूबर नवंबर का सीजन और इसी तरह अप्रैल मार्च अप्रैल का सीजन, इसमें सबसे ज्यादा कॉमन होगा और ये वायरल होगा। अब वायरल शुरू कैसे होता है, उसकी क्या खास अलामत है? वायरल शुरू इस तरह होगा कि सडन अब्रप्टली शुरू होगा, अचानक से शुरू होगा। ठीक है, नाक से पानी बहना शुरू हो जाएगा, स्नीजिंग शुरू हो जाएगी, कफिंग शुरू हो जाएगी, फीवर होना शुरू हो जाएगा, पूरे जिस्म में एक्स एंड पेन्स होंगे, यानी कि पूरा जिस्म दर्द कर रहा होगा। ठीक है, ये वायरल इन्फेक्शन की खसूसियात हैं। दूसरा, किस निशानी से आप अंदाजा लगा सकते हैं जो वायरल फीवर होता है, ठीक है, वो क्या होगा? वो जब शुरू होगा तो बहुत तेज होगा, ठीक है, 102 103 तक चला जाएगा वायरल जो फीवर होगा। लेकिन जो ही खत्म होगा बच्चा फिर अपनी नॉर्मल कंडीशन में आ जाएगा, वो उसी तरह खाना भी खाना शुरू कर देगा, उसी तरह से खेलना कूदना शुरू कर देगा। ठीक है, लेकिन फिर थोड़ी देर बाद उसको फिर फीवर हो जाएगा। उसके लिए आपने क्या करना है? नॉर्मल सिंपल सा पैनाडोल वगैरह देना है, कैलपोल, पैनाडोल, जो भी आपके पास, इसी तरह पैरासीटामोल में शरबत पड़ा हुआ वो आपने देना शुरू कर देना है बच्चे को। हर 4 घंटे बाद इसको आप रिपीट कर सकते हैं, ठीक है, अगर जरूरत पड़े तो। अदरवाइज ये 6 से 8 घंटे बाद रिपीट होता है। फीवर ज्यादा हो रहा हो तो फिर पैनाडोल और ब्रूफेन अल्टरनेट भी दे सकते हैं हर 4 घंटे बाद आप। ठीक है, ये इसकी ट्रीटमेंट है। अब बैक्टीरियल कैसा होता है? बैक्टीरियल फीवर जो होता है उसमें भी इसी तरह की सेम मिलती जुलती सिम्टम्स होती है, लेकिन उसमें मेन डिफरेंस ये होता है कि जब बच्चे को बुखार होगा, एक तो वो यानी कि 4-5 घंटे लेगा बुखार उतरने में। ठीक है, पैरासीटामोल से भी थोड़ा थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता करके नीचे आएगा वो फीवर। ठीक है, जिसमें दर्द उसी तरह के होंगे जैसे वायरल में होते हैं, लेकिन इसमें थोड़े कम होंगे। लेकिन इसमें सबसे मेन चीज जो होगी, बच्चा फिर अनकंफर्टेबल होगा। ठीक है, बहुत ज्यादा अनकंफर्टेबल होगा, बहुत ज्यादा लो फील कर रहा होगा बच्चा जब फीवर उसका सेटल हो जाएगा। ये भी होगा 2-4 घंटे बाद होगा सेटल, लेकिन बच्चा उसके बाद जैसे बिल्कुल ही एनर्जी खत्म हो चुकी हो बच्चे के अंदर से, इस तरह की फीलिंग उसके अंदर आएगी। ठीक है, उसमें फिर आप डॉक्टर के पास जाएं। अब डॉक्टर के पास जाना क्यों जरूरी है? आप अजिथ्रोमाइसिन भी ले लें, बायोसेक्युलर एरिथ्रोमाइसिन ले लें, सेफेक्सिन ले लें, आपको नहीं पता कि जो अंदर बैक्टीरिया है वो किस ड्रग को रेजिस्टेंट है, किस ड्रग को रिस्पॉन्स करता है। इसलिए इस सूरत हाल में डॉक्टर के पास जाना बहुत जरूरी है, ताकि वो देखे कौन सा जरासीम है, कौन सा बैक्टीरिया है, उसके अकॉर्डिंगली आपको मेडिसिन दे दे, क्योंकि उसके पास ही अप टू डेट नॉलेज होता है। बाज़ औक़ात जो बैक्टीरिया सेफेक्सिन को रिस्पॉन्स कर रहे होते हैं लेकिन दूसरे बंदे में वो रेजिस्टेंट होते हैं, या एक टाइम पीरियड पे आके एक ड्रग से बैक्टीरिया रेजिस्टेंस हो जाते हैं, तो वो डॉक्टर के पास ही अप टू डेट नॉलेज होता है कि कौन सा बैक्टीरिया किस ड्रग को या किस मेडिसिन को रिस्पॉन्स करता है। इसलिए डॉक्टर के पास जाना जरूरी है। दूसरा, मैं आपको बता दूं कि एंटीबायोटिक की चॉइस खामखा डॉक्टर के ऊपर प्रेशर नहीं डालना आपने कि जी नहीं डॉक्टर साहब इसको पाउडर वाला या ड्राई शरबत जो है वो जरूर लिख के दें, क्योंकि डॉक्टर एट द स्पॉट जो बैठा हुआ है वही जज कर सकता है कि बच्चे को एंटीबायोटिक की जरूरत है या नहीं है। गली मोहल्ले में बैठे हुए जो कंपाउंडर या डिस्पेंसर्स बैठे हुए हैं वो एंटीबायोटिक की भरमार दे देते हैं, आपको एक शापर पूरा भर के दे देते हैं। उदाहरण, इससे अपने आप को भी बचाएं, अपने बच्चों को भी बचाएं, क्योंकि जो भी चीज आप बच्चे को दे रहे होते हैं उसके जिगर के ऊपर और उसके किडनीज के ऊपर बहुत इफेक्ट कर रही होती हैं ये चीजें। और दूसरा, सबसे इसका मेन ड्रॉबैक जो ये है, जैसे मैंने बताया कि वायरल फीवर में आपको एंटीबायोटिक की जरूरत नहीं होती, लेकिन डॉक्टर जो अंदर डिस्पेंसर बैठा हुआ है उसने आपको शापर भर के 2-2 एंटीबायोटिक्स दे दी हैं। अब इसका ड्रॉबैक क्या आएगा, इसका प्रॉब्लम क्या होगा कि आपके बच्चे को जब खुदा न खास्ता बैक्टीरियल बुखार होगा तो वो वाली दवाई काम नहीं करेगी फिर, क्योंकि उसके अंदर जो जरासीम है वो रेजिस्टेंट हो चुके हैं उसके लिए। ठीक है, आपको हैवी डोजेस देनी पड़ेंगी या बहुत महंगी दवाइयां या इंजेक्शन लगाने पड़ेंगे बच्चे को ठीक करने के लिए। अब हमने ये अंदाजा लगाना है कि क्या ये कफ हमारे बच्चे के लिए खतरनाक तो नहीं है, या हम इन होम रेमेडीज से इलाज इसका कर सकते हैं। जब आपके बच्चे की सांस की जो लेने की रफ्तार है वो बढ़ जाए, फॉर एग्जांपल 1 साल का बच्चा है तो उसकी 40 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। ठीक है, 40 यानी कि 40 से कम होनी चाहिए उसकी सांस लेने की रफ्तार। ठीक है, इसी तरह 5 साल का बच्चा है तो उसकी 30-35 से ज्यादा 30 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए है। ठीक है, इसी तरह 10 साल का बच्चा है तो उसकी 20 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए सांस लेने का जो प्रोसेस अमल है उसका। ठीक है, अगर इससे ज्यादा है और आपने नोट किया है कि उसकी पसलियां धंस रही हैं, सांस लेता है जब बच्चा तो पसलियां अंदर जो गोश्त मांस है वो अंदर चला जाता है। ठीक है, तब आपने बड़ी फिक्र करनी है, तब फौरन आपने डॉक्टर के पास लेके जाना है। होम रेमेडीज तो ये स्टार्ट करनी ही करनी है, लेकिन डॉक्टर के पास जरूर लेके जाना है बच्चे को, क्योंकि ये खुदा न खास्ता नमूनिया की वजह हो सकती है कि जो बच्चा सांस इतना विगोरस सांस ले रहा है या लेबरस सांस ले रहा है, जिसको आम जबान में कहें कि सांस लेना मुश्किल हो रहा है, तो इस सूरत हाल में नमूनिया हो सकता है। आप अपने डॉक्टर के पास जरूर जाकर अपने बच्चे को चेक कराएं। और
कमेंट में ज़रूर लिखिएगा कि आप होम रेमेडीज़ कौन कौन सी बच्चों के लिए यूज़ करते हैं या आप खुद यूज़ करते हैं। वीडियो देखने का शुक्रिया।